तो यहाँ पे मैं और मेरी बड़ी जेठानी जी हम नहला रहे हैं। और हमारे में ऐसी होता है, परिवार के लोग जो होते हैं अपने देवरानी जेठानी और ननद होती हैं, मामी होती हैं, दादियाँ होती हैं, जो भी अपने से बड़े यानी कि जो जिसकी शादी हो रही है, जितने भी लोग उससे बड़े होते हैं तो सभी हल्दी लगाते हैं और स्नान जो है लेडीज़ करती हैं, वो भी सुहागन। तो ये भी मेरी जेठानी और एक देवरानी है, तो इस तरह नहला रहे हैं और नहलाते हुए आशीर्वाद भी देते हैं, फ़ोटो भी खिंचाते हैं, क्योंकि एक मेमोरी जो है रखने के लिए। और ये मेरी दोनों देवरानी लगती हैं, तो ये भी नहला रहे हैं यहाँ पे। तो अच्छा लग रहा है, आज देख के बहुत बढ़िया लग रहा है। तो हम सभी लेडीज़ लोग इस तरह पूरा अपना श्रृंगार करके और ये पिछौड़ ओढ़ते हैं। सारी जितने भी यहाँ पे लेडीज़ आती हैं, स्नान कराती हैं और हल्दी लगाती हैं, दूध भी लगाते हैं और फिर अक्षत होते हैं, यानी कि जो चावल होते हैं उनसे दूल्हे की पैर से लेकर सर तक उनको हम चढ़ाते हैं। तो यहाँ पे भी एक देवरानी है, एक मेरी जेठ जी की बहू है। तो इस तरह स्नान मतलब गीला हाथ लगाते हैं, ऐसे ये नहीं कि बहुत सारा स्नान करा दिया यहाँ पे, ऐसा नहीं करते। तो फिर फ़ोटो खींचते हैं। और ये है मेरी ननद लोग, बीच वाली और छोटी वाली ननद हैं और बड़ी ननद अभी आएंगे। तो दो दो करके ऐसे, पहले तो सारे लोग एक साथ नहलाते थे, पर अब ज़माना चेंज हो गया, तो फ़ोटो शूट करने के लिए, वीडियो बनाने के लिए इस तरह स्नान कराते हैं। तो बीच बीच में गाने भी गा रहे थे, लेकिन जो गाने गाने वाले थे यानी कि मेरी ननद, मेरी देवरानी, फिर वहाँ यहाँ पे अपना हल्दी लगाने के लिए बेटे को या फिर स्नान कराने के लिए आ जा रहे थे, तो फिर और लोग भी चुप हो जा रहे थे। तो इस तरह स्नान करा रहे हैं सभी लोग और अब लगा रहे हैं हल्दी। देखो किस तरह सारे लोग एक साथ और बेटा भी हंसने लग गया था, क्योंकि बच्चों ने भी ऐसा देखा नहीं है। शादी में जाते हैं पर इस तरह देख नहीं पाते हैं कि क्या क्या रस्में होती है हमारे उसमें। तो अपनी शादी में ही बच्चों ने देखा। अभी जो ये अक्षत वाली रस्म चली है, यानी कि पैर से ऊपर सर तक ले जाना होता है दुल्हन या दूल्हा जो भी होता है उसके, और फिर अपने सर से पीछे को छिड़क देते हैं उन चावलों को। तो वही रस्म यहाँ पे हो रही है। तो सारे हम देवरानी जेठानी, मेरी ननद, मेरी बुआरियाँ, जितने भी हम बड़े हैं जिन्होंने भी ये पिछौड़ ओढ़ा हुआ है, यानी कि जो पीला है रंग का, इसे हम पिछौड़ बोलते हैं अपने उत्तराखंड कुमाऊँ भाषा में। तो सभी इस तरह करते हैं। और अब आ गए हैं रवि के पापा और मैं भी बैठी हूँ साथ में। तो ये भी हल्दी लगा रहे हैं, बस शगुन के तौर पे ऐसी, और फ़ोटो खिंचाने का है मेन। तो फ़ोटो खींच रहे हैं ये मेरे तीनों बेटे। तो छोटा वाला बेटा अपने भाई को हल्दी लगा रहा है, बेटा भी हंस रहा है, बीच वाले ने लगा दी है। तो इस तरह बच्चों को भी कहा कि आ जाओ सब, हल्दी भी लगा लो और फ़ोटो भी खींच लो। तो ये रहे मेरे तीनों बेटे। और हम सब पीले कपड़े पहनते हैं हल्दी के दिन। और ये मेरे जेठ जी और जेठानी जी हैं, बड़े वाले। तो इस तरह सभी लोग आ रहे हैं एक एक करके, फ़ोटो भी खींच रहे हैं। और ये मेरी दीदी की बेटी है और एक मेरे भाई की बेटी, जो मैरिड है वो मेरी दीदी की बेटी है उधर, और ये पीला सूट वाली मेरे भाई की बेटी है। और ये मेरे जेठ और जेठानी हैं फिर से।
यानी कि दूसरे जेठ जेठानी हैं। वो बड़े वाले थे जो थोड़ी देर पहले दिखाए, आप लोगों को ने देखे हैं जिन्हें। और ये है मेरी देवरानी और देवर। तो परिवार के लोग जितने भी सभी लोगों ने, पर दिखाया नहीं उतने लोग। ये मेरे दीदी जी, मेरे जिया जी, और यहाँ पे पीछे मेरी मौसी बैठी हुई हैं। और ये मेरे जेठ जी का बेटा, यानी कि हमारा बेटा और हमारी बहू। और ये मेरा छोटा वाला भाई और उसका बेटा उसके साथ, और बुआरी मेरी। और ये मेरे बीच वाले जेठ जो मैं दिखाए थे, दूसरे जेठ जी, उनके बेटे और बहू हैं, और उनकी पोती साथ में। और ये मेरी देवरानी और ये मेरे भाई के बच्चे हैं दोनों। ये सारे लोग, हम जितने लोगों ने भी यहाँ पे हल्दी और स्नान कराया था बेटे को। अब यहाँ पे सारी रस्म हो चुकी है, तो अब बेटे को स्नान कराना है, क्योंकि आप देख सकते हैं हल्दी से पूरा लथपथ हो चुका है बेटा। और होता भी है ऐसे, हम तो सिर्फ दूल्हा दुल्हन को ही लगाते हैं, लेकिन बहुत सी जगह ऐसा रिवाज है कि जितने भी लोग यहाँ पे लेडीज़ आ रखे हैं तो एक दूसरे को यहाँ पे सभी लोग लगाते हैं। फिर हमारे इसमें ऐसा नहीं है। हमारे इसमें ऐसा होता है कि जो बेटा या बेटी शादी करने लायक हैं, जिनकी उम्र हो चुकी है, तो जो हल्दी होती है बची हुई, उनके गालों पे उनको लगा देते हैं। तो ये है ये वाली रस्म। अब बेटा अपने हाथ से स्नान करके आएगा, फिर उसके बाद होगी गणेश पूजा। ಬಲು ಲಗದು ಮೋಹನ ತೆರೋ ಹಸಿ ಹಸಿ ಬಚಣೋ ರೇ ಬಲು